तो भाई मैं आ जाता हूँ आज एक ट्रैक्टर लेने के लिए, ब्रांड न्यू सिद्धेश भाई के जैसा। तो मैं सिर्फ शोरूम के अंदर घुस के जब दाम पूछता हूँ ट्रैक्टर का, तो मुझे हाई फाई रेट लगकर वापस घर के लिए निकल लेता हूँ। जब मैं रास्ते में जा रहा था तभी मुझे याद आता है कि मेरे पास बहुत सारे बोरियां हैं, तो चलो मैं उसी को बेचकर ट्रैक्टर लूँगा। तो मैं घर पे आकर बोरियां लोड कर लेता हूँ ट्रैक्टर। जब गाड़ी में बोरियां लोड आ जाती तो मैं रास्ते में ही चलते चलते सोचा था चलो यहीं पर बेच देता हूँ। तो फटाफट से मैं जाकर यहीं पर सोचा बेच दिया और मैं आ गया शोरूम पर। मैंने शोरूम पर आकर सबसे पहले तो मैं अच्छे से अंदर गाड़ी ले गई और सोचा कि कौन सा ले, तो मुझे यहाँ पर चैन वाला ट्रैक्टर पसंद आया तो मैं इसे खरीद लिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। आई लव यू।